गांव के किनारे दो तोते रहते थे। दोनों गहरे दोस्त, हमेशा साथ साथ उड़ते, खाते और खेलते। उनकी चहचहाहट पूरे पेड़ को जीवंत कर देती। लेकिन एक दिन किसान आया। उसने जाल बिछाया और उनमें से एक तोते को पकड़कर ले गया। दूसरा तोता अकेला रह गया। वो डाली पर बैठकर बार बार अपने दोस्त को पुकारता, रोता, पर कोई जवाब नहीं मिलता। उसके गम में चहचहाना भी धीमा पड़ गया। गांव वाले कहते थे, उसकी आवाज सुनकर हर दिल भर आता था। और इस तरह दोनों तोतों की कहानी बन गई सच्ची दोस्ती की मिसाल।